तो ये है वंशीवट। और यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण के बाल सखा श्री धाम जी की विग्रह भी यहाँ पर उपस्थित है। श्री धाम जी जो है भगवान श्री कृष्ण के साथ श्री धाम जी हैं, राधा कृष्ण बलराम जी हैं, राधा कृष्ण का विग्रह है। तो बहुत प्राचीन विग्रह भी यहाँ पर हैं। और साथ ही ये सबसे प्राचीन ये जो है वट वृक्ष है जो वंशीवट में है। अब सभी भक्त लोग जो है कान लगा के यहाँ सुनने का प्रयास करें। भगवान श्री कृष्ण यहाँ पर बांसुरी बजाया करते थे, तो बांसुरी की आवाज़ और मृदंग की आवाज़, अन्य को वाद्य यंत्रों की आवाज़ यहाँ पर आती है। सब भक्त लोग उसको सुनने का प्रयास कर रहे हैं कि किसी को सुनाई दे जाए भगवान कृष्ण की बांसुरी की आवाज़। तो ये बहुत ही प्राचीन वट है। बोलते हैं कि वंशी वट सो वट नहीं, और वंशी वट सो वट नहीं, नंद गाँव सो गाँव, वृंदावन सवन नहीं, कृष्ण नाम सुनाम। हरे कृष्ण।